कफ सिरप मामले में एसआईटी का एक्शन सामने आया है। सैली ट्रेडर्स के गोदाम में एसआईटी की छापेमारी हुई है। 3 अलग अलग जगहों पर छापेमारी देखने को मिली है। आपको बता दें कि सैली ट्रेडर्स के गोदाम पर जो छापेमारी है वो की गई है। कफ सिरप मामले में एसआईटी का जो एक्शन है वो तेज होता हुआ नजर आ रहा है। तो रांची में भी ये बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया गया है। अहम जानकारी आपको दे दें, जहां रांची में आपको बता दें कि शैली जो ट्रेडर्स है पर छापेमारी की गई है। और आपको बता दें कि ये जो कफ सिरप मामले में लगातार जो एक्शन में नज़र आ रही है ईडी, और कहीं ना कहीं आपको बता दें कि लगातार इस पूरे मामले में 25 ठिकानों पर ईडी, और ये शैली ट्रेडर्स का जो इतिहास है वो कोई नया नहीं है। आपको बता दें कि पहले भी छापेमारी यहाँ पर की गई है। और एक बार फिर से आपको बता दें कि और मनीष मेहता हमारे सहयोगी ज़्यादा जानकारी के लिए इसी खबर पर हमारे साथ। मनीष, क्या जानकारी मिल पा रही है? झारखंड समेत देश के कई हिस्सों में जो ये कफ सिरप की सप्लाई की जाती थी कहा जा रहा है, क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है इस स्पेसिफिकली इस ट्रेडर्स के बारे में, इसके मालिकों के बारे में? देखिए, एसआईटी ने इस पूरे मामले में जो ये कार्रवाई की है, और आपको बता दें कि सैली ट्रेडर्स के झारखंड के जो 3 ठिकाने, जिसमें से रांची का भी जो एक मुख्य ठिकाना है, उस पर रेड की है। और इस कार्रवाई के दौरान जो सैली ट्रेडर्स के जो अहम दस्तावेज है उसे बाकायदा जब्त कर लिया गया है। जो इस पूरे जांच टीम का जो नेतृत्व कर रहे हैं सिटी डीएसपी बी रमन, उनके अनुसार कि एसआईटी टीम ने गोदाम के अंदर स्टॉक रजिस्टर, सप्लाई चेन से जुड़े कागजात, कैश लेजर और अन्य जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है उसे बाकायदा जो है जब्त कर लिया है। उसकी बाकायदा गहन जांच चल रही है और उसके आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। लेकिन जिस तरह से बड़े पैमाने पर अवैध कफ सिरप को झारखंड में लाया जा रहा था, उसे प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में पहुंचाया जा रहा था, और इसके बावजूद इससे कई बच्चों को नुकसान हुआ था, और साथ ही साथ कई और आने वाले दिनों में कई बड़ी घटनाएं इससे घट सकती थी। यही तमाम चीजें हैं जिसको लेकर के इस तरह की कार्रवाइयां हुई है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, जैसा आपने भी कहा, कि यह पहली बार नहीं है कि इनके ऊपर यह कार्रवाई हुई है। ये पहले भी एजेंसियों के रडार पर थे। इससे पहले भी सैली ट्रेडर्स के ऊपर जो है एजेंसियां कार्रवाई कर चुकी है, और अब इसके बाद झारखंड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर एसआईटी की एंट्री हो गई है। जी अच्छा, देखिए मनीष, इस पूरे मामले में कहीं ना कहीं कई ऐसे नाम हैं जो सामने आए हैं, और जब जब नाम सामने आए हैं मालिकों के भागने की भी खबर सामने आई है। ये जो ट्रेडर्स राइस पर पहले भी छापेमारी की गई थी, एक बार फिर से छापेमारी की जा रही है। कहा जा रहा है कि कई अहम दस्तावेज भी मिल सकते हैं। बिल्कुल, देखिए, जो एसआईटी के जो डीएसपी हैं, जो कि इस पूरे टीम को लीड कर रहे हैं, उनके अनुसार अभी इन्वेस्टिगेशन जो है वो की प्रक्रिया चल रही है। लेकिन जो अंदर जो स्टॉक रजिस्टर की बात करें, क्योंकि यहाँ पर बड़े पैमाने पर जो है कफ सिरप ला करके रखे जाते थे, फिर यहाँ से प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में उनको बाकायदा सप्लाई किया जाता था। जो तो इससे संबंधित जो सप्लाई चेन से जुड़े जो कागजात है उसे भी बाकायदा रिकवर किया गया, बरामद कर लिया गया है। कैश लेजर, यानी कि जो आमदनी हो रही थी, चाहे वो कैश में हो रही हो या फिर अकाउंट में ट्रांसफर हो रहे हैं, इससे संबंधित डॉक्यूमेंट्स जब्त किए गए। इसके अलावा जो अदर डॉक्यूमेंट्स है उसे भी बाकायदा सीज कर लिया गया है, और अभी भी छापेमारी चल रही है। और आपको बता दें कि उनका डीएसपी का कहना है कि इस पूरे मामले में जो है इन्वेस्टिगेशन जो है वो पूरी गहन जांच की जाएगी, और इस मामले में जो लोग भी दोषी होंगे उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होगी। और यहाँ से प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में जो कफ सिरप भेजे गए हैं, अवैध कफ सिरप, उनकी भी बाकायदा कैसे रिकवरी हो, उसके बाकायदा प्रॉपर जो है डिटेलिंग जो है वो की जा रही है। जी बिल्कुल। अच्छा, ये जो 3 अलग अलग ठिकानों पर रेड बताई जा रही है, क्या इसके अलावा भी और कोई नाम जो है सामने आ सकता है मनीष? क्योंकि देखिए, इसमें कई नाम सामने आए हैं, कई राज्यों से, आप देखिए उत्तर प्रदेश से लेकर और पंजाब तक कई जगहों के नाम जो है इसमें सामने आए हैं। तो क्या ये संभव है कि झारखंड में भी इसके अलावा और भी कई नाम सामने आ सकते हो? बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है। देखिए, क्योंकि यही वजह है कि एसआईटी की टीम कह रही है कि हम तमाम डॉक्यूमेंट्स को बाकायदा वेरीफाई करेंगे, उसके बाकायदा थॉरो इन्वेस्टिगेशन जो है चल रही है। और इस मामले में जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जो कफ सिरप जो अवैध तरीके से लाए गए प्रदेश में, यानी कि एक तरह से झारखंड का जो रांची का तुपुलदाना इलाका है, यहाँ पर बाकायदा इसकी बड़े पैमाने पर स्टॉक रखी जा रही थी, और फिर यहाँ से इसे सप्लाई किया जा रहा था प्रदेश के दूसरे हिस्सों में। तो निश्चित रूप से ये कहाँ से आ रहा था,
फिर प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में कहां कहां भेजा गया, इससे कितनी आमदनी हुई, फिर इन बिल्कुल, ये पैसों को तमाम कहां चीजें जांच भेजा का गया। विषय होगी निश्चित तौर पर। बहुत शुक्रिया मनीष आपका इन तमाम जानकारियों के लिए। बढ़ते आगे अखलाक